बस अड्डे पर एक टूटी हुई बस महीनों से खड़ी थी। एक चिड़िया ने उसमें घोंसला बना लिया और अंडे दिए। कुछ दिनों में नन्हे बच्चे निकल आए। चिड़िया खुश थी। एक दिन वह दाना लेने गई, तभी बस उठाकर कहीं और ले जाई गई। चिड़िया लौटी तो बस गायब थी। वह रोती रही और पेड़ पर बैठ गई। तभी वही बस फिर अड्डे पर लौटी। चिड़िया दौड़ी और बच्चों को देखकर झूम उठी। उसने नया घर पेड़ पर बनाया। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।